खांसी। खांसी अपने आप में कोई रोग नहीं है, वरन ये दूसरे रोगों का लक्षण मात्र है। क्या आप जानते हैं खांसी 5 प्रकार की होती है। 3 प्रकार की खांसी वात, पित्त और कफ के बिगड़ने से, चौथी कीड़ों के उत्पन्न होने से और 5वीं टीबी रोग से होती है। चलिए जानते हैं इसके क्या क्या कारण है। खांसी का रोग प्राय सर्दी, निमोनिया, तपेदिक, दमा, ब्रोंकाइटिस तथा जिगर की खराबी से हो जाता है। वायु नली में कब्ज या ठंडी हवा लगने आदि के कारण कफ बन जाता है। धुआं, धूल आदि के गले में चले जाने से भी स्नायुओं में गड़बड़ी हो जाती है और खांसी बन जाती है। ये रोग गले तथा फेफड़ों के विकारों से होता है। ठंड लगने पर पहले जुकाम की शिकायत होती है और जुकाम निकलते ही खांसी का दौर शुरू हो जाता है। छाती में जमा कफ बाहर निकलने के लिए खांसना पड़ता है। इसकी पहचान। सूखी खांसी में कफ नहीं निकलता। इसमें रोगी की छाती पर जकड़न होती है। लेकिन यदि खांसी तर है तो खांसने के बाद बलगम निकल जाता है। जब तक बलगम या कफ बाहर नहीं निकल जाता तब तक चैन नहीं मिलता। यदि खांसी की अवधि लंबी रहती है तो उसे काली खांसी कहते हैं। इसके नुस्खे। अदरक को कुचलकर 1 चम्मच रस निकालें, फिर उसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर सुबह शाम चाटने से हर प्रकार की खांसी से आराम मिलता है। 1 चम्मच आंवले के चूर्ण में शहद मिलाकर दिन में 3 बार सेवन करने से खांसी में लाभ होता है। 4 चम्मच मौसमी के रस में आधा कप गर्म पानी मिलाएं, फिर उसमें जीरा तथा सौंठ का चूर्ण आधा चम्मच मिलाकर पी जाएं। नीम की पत्तियों को सुखाकर चूर्ण बना लें। 1/4 चम्मच चूर्ण शहद के साथ सेवन करें। लहसुन का रस आधा चम्मच शहद के साथ सेवन करें। देसी घी में सेंधा नमक मिलाकर छाती पर धीरे धीरे मलें, सारा बलगम निकल जाएगा।